अभी यार आज सुबह उठते ही मुझे पता लगा कि मेरे डॉम का लॉकर ख़राब हो गया। फिर जैसे तैसे लॉक तोड़ के और तैयार होके मैं पहुंच गया रेलवे स्टेशन, जहाँ कुछ ऐसा माहौल था, भाई बंदे पे बंदा चढ़ रखा था। तो फिर इस भीड़ से बच के मैं पहुंच गया माथेरन, जो कि मुंबई के पास एक काफ़ी अनएक्सप्लोर्ड सी जगह है। फिर मैं माथेरन एक्सप्लोर करना स्टार्ट करता हूँ कि मेरी मुलाकात होती है हिरेन भाई से और निशांत भाई से। ये भी गुजरात से माथेरन घूमने आए थे। फिर हम तीनों साथ में माथेरन एक्सप्लोर करते हैं। यार सोलो ट्रैवल की कितनी कमाल की बात है, आपको पता ही नहीं होता कब कौन कहाँ दोस्त बन जाए। फिर पूरा दिन माथेरन एक्सप्लोर करने के बाद हम टॉय ट्रेन लेके वापस आ जाते। फिर वहां से निकल के मैं जाता हूँ निशांत और हिरेन भाई को उनके गुजरात की ट्रेन तक छोड़ने, जिसकी कि मैं क्लिप्स लेना भूल गया। और अब मैं जाता हूँ अपने हॉस्टल वापस और आपसे मिलता हूँ